गुण कर एक गुण नाही, अमृत छाट बिख बिख खाई, माया मोह परम पै पुले, सुत दारा से उप्रीत लग। एक उत्तम पंथ सुनो गुर संगत, तेहे मिलंत जम त्रास मिटाई। एक अरदास पाठ कीरत की, रामदास रखो शरणाई। एक अरदास पाठ कीरत की, गुरु रामदास रखो शरणाई। सुकहु तल गुर अहनस सहज, दर्शन परसिया गुरु कह, जन्म मरण दुख होवे सिफत खसाम दी, नूर अरसह कुरसह। तुद डिठे सच्चे पातशाह, मल जन्म जन्म दी, सजण सच्चा पातशाह सिर सांद। जिस पास बैठिया सोहिया सबना दा, सजण सच्चा पातशाह सिर सांद। जिस पास बैठिया सोहिया सबना दा वेसा हो। सतनाम श्री वाहे गुरु साहेब जी, श्लोक महला तीजा। मन प्रतीत न आइया, सहज न लगो पा, शब्द साध न पायो, मन हठ क्या गुण गाए, नानक आया सुप्रवान है। जे गुरमुख सच समाए, मन प्रतीत न आईया, सहज न लगो पाओ, शब्द साध न पायो, मन हठ क्या गुण गाए, नानक आया सुप्रवान है। जे गुरमुख सच्चा समाए, महला तीजा। अपना आप ना पछाणै मूड़ा, अवरा आँख दुखाए, मुंडा दी खसलत ना गईया अंधे, विछड़ा चोटा खाए। सतगुर का भै भन ना घड़ियो, रह अंक समाई,
सहसा कदे न चूका। बिन शब्द दुख पाए, काम क्रोध लोभ अंतर सबला, नेता तंदा करत विहाए। चरण कर देखत सुन थके, देह मुके नेड़ा आए। सच्चा नाम न लगो मीठा, जित नाम नाव नद पाए। जीवत मरा मरा फुन जीवा, काम मोखंतर पाए। तोर कर्म न पायो प्राणी, विण कर्मा क्या पाए। गुर का शब्द समाल तू मुड़े, गात मत शब्दे पाए। नानक सतगुर तद ही पाए, जा विचों आप गवाए। पौड़ी जिसदा चित वसिया मेरा स्वामी, तिसनों क्यों अंदेसा किस गला दा लोड़िया। हर सुखदाता सबना गल्ला का, किसनो ध्याई दिया केव निमख घड़ी मोह मोड़िया। जिन हर ध्याया किसनो सर्ब कल्याण हुए, नित संत जना की संगत जाए बहिया मोह जोड़िया। सब दुख भुख रोग गए हर सेवक के, सब जान के बंधन तोड़िया। हर कृपा ते हुआ हर भगत, हर भगत जना कै मोह डिठा, जगत तरिया सब लोड़िया। सब दुख भुख रोग गए हर सेवक के, सब जान के बंधन तोड़िया। हर कृपा ते हुआ हर भगत, हर भगत जना कै मोह डिठा, जगत तरिया सब लोड़िया। वाहिगुरु जी का खालसा, वाहिगुरु जी की फतेह। श्लोक महला तीजा। मन प्रतीत ना आईया सहज ना लगो पाओ, शब्द साध ना पायो मन हठ क्या गुण गाए। नानक आया सो प्रवान है, जे गुरमुख सच
समाए बिहागड़े की वार पौड़ी चौथी श्लोका नाल। जे मन विच हरी दी होंती प्रतीत ना आई ते अडोलता विच प्यार ना लगा जे शब्द रस ना लब्बा ता मन ते हठ नाल सिफत सलाह करंदा की लाभ। हे नानक संसार विच जम्या ओ जीव मुबारक है जो सतगुरु दे सन्मुख रह के सच विच लीन हो जाए। महला मूर्ख मनुख अपने आप दी पछाण नहीं करता ते होरना नू आख के दिखाउंदा है। सतगुरु दे दर ते पहुँच के भी अन्ने दी मुड़दी दूजिया नू दिखाउंदी वादी दूर नहीं हुंदी ते हरी तों विछड़ के दुखी रहिंदा है। मूर्ख मनुख सतगुरु दे डर विच रह के मन दे पिछले मन दे संस्कारां नू भन के नवें सिरे सिमरन वाले संस्कार नहीं घटदा जिस करके प्रभु दी गोद विच समाया रहे। हर रोज़ किसी वेले भी उसकी चिंता दूर नहीं हुंदी। शब्द का आसरा लैन तो बिना दुख पाउंदा है। मूर्ख दे हिरदे विच काम क्रोध ते लोभ जोरां विच है ते सदा धंधे करदिआं उमर गुजरती है। पैर हाथ अखियां वेख वेख के ते कान सुन सुन के थक गए हन। उमर दे दिन मुक गए हन मरण दे दिन नेड़े आ गए हन। जिस नाम दी राही नौ निधियां लब पैण ओह सच्चा नाम मूर्ख नू प्यारा नहीं लगता। लगे भी किवें संसार विच वरतदा होया संसार वलों मुरदा हो जावे इस तरह मर के फिर हरि दी याद विच सुरजीत होवे तां ही मुक्ति दा भेत लभदा है। पर जिस मनुख नू तुरों परमात्मा दी बख्शिश नसीब ना होई ओह पिछले चंगे संस्कारां वाले कम्मां तों बिना हुण बंदगी वाले संस्कार कित्थों लब्भे। हे मूर्ख सतगुरु दे शब्द नूं हिरदे विच सांभ क्योंकि उच्ची आत्मक अवस्था ते भली मत शब्द तों ही मिलदी है। पर हे नानक सतगुरु भी तदों ही मिलता है जदों मनुख हिरदे विचों अहंकार दूर करदा है। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह।